So hey guys, good morning. This is Alok and welcome back to my channel with the brand new video. So guys, एक प्रॉब्लम हो गई है। प्रॉब्लम क्या हुई है वो मैं आपको अभी वीडियो में बताऊंगा। तो गाइस जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें अभी कट कट का साउंड आ रहा है और ये क्यों आ रहा है वो मैं आपको अभी बताता हूँ। सो गाइस जो अभी साउंड की आवाज़ आपने सुनी थी वो कुछ इस जगह से आ रही है। यहाँ पर ये चेन है वो टच हो रही है और उसी तरीके से नीचे वाले पुली जो जॉकी व्हील है उसमें टच हो रही है। तो यही प्रॉब्लम है इसकी। तो शायद इसकी चेन है वो लूज़ हो गई है, ख़राब हो गई है। तो चेन या जॉकी व्हील्स को कराएंगे रिप्लेस। गाइस यहाँ पर ये चेन कुछ इस तरीके से इस ड्रेलियर में टच हो रही है जिस वजह से साउंड काफ़ी लाउड आ रहा था। तो अब इसकी चेन और जॉकी व्हील्स को चेंज करवाना पड़ेगा, अगर जॉकी व्हील्स मिलते हैं तो, नहीं तो ड्रेलियर ही चेंज होगा। थैंक यू।